तेलंगाना ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन ने कोल्ड ड्रिफ्ट कॉफ सिरप के इस्तेमाल पर लगाई रोक, बच्चों की मौत के बाद जारी की चेतावनी। तेलंगाना ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन ने शनिवार को पब्लिक अलर्ट स्टॉप यूज नोटिस जारी करते हुए कोल्ड ड्रिफ्ट कॉफ सिरप का इस्तेमाल तुरंत रोकने के निर्देश दिए हैं। यह फैसला मध्य प्रदेश और राजस्थान में कुछ बच्चों की मौत के बाद लिया गया है, जिनकी मौत का कारण इस सिरप का इस्तेमाल बताया जा रहा है। रिपोर्ट्स के अनुसार बैच नंबर SR13 डायएथिलीन ग्लाइकॉल DEG नामक जहरीला केमिकल पाया गया है, जो मानव स्वास्थ्य के लिए बेहद खतरनाक है। मध्य प्रदेश सरकार ने भी कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप पर रोक लगा दी है। छिंदवाड़ा जिले में 9 बच्चों की मौत किडनी इन्फेक्शन के शक में हुई है, जो संभवतः इस सिरप से जुड़ी बताई जा रही है। तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी की रिपोर्ट में भी पुष्टि हुई है कि श्रेसान फार्मास्यूटिकल्स कांचीपुरम द्वारा बनाए गए कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप बैच SR13 में 6% डायथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया, जिसे एक विषैला पदार्थ घोषित किया गया है। CDSCO सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने अब खांसी की दवाओं और एंटीबायोटिक्स बनाने वाली 19 दवा कंपनियों पर जांच शुरू कर दी है। इस गंभीर मामले की जांच के लिए IIMS नागपुर, ICMR, नीराई और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के विशेषज्ञों की टीम सैंपल्स की जांच कर रही है, ताकि बच्चों की मौत का असली कारण सामने आ सके। जनता से अपील है कि कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप का बिल्कुल भी इस्तेमाल न करें, और अगर घर में मौजूद है तो उसे तुरंत नष्ट कर दें या नजदीकी स्वास्थ्य विभाग को सूचित करें।